नमस्कार, मेरा नाम रोहित खत्री है। मैं मैकेनिकल डिपार्टमेंट जीपीसी बीकानेर से हूँ। आज हम मैकेनिकल का एक सब्जेक्ट है रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग। इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है वीसीसी साइकिल। ये आपने बहुत जगह सुना होगा। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट साइकिल है। इसमें ऑलमोस्ट एक क्वेश्चन तो डैम श्योर है आपके पेपर में आएगा ही आएगा। वो पेपर में वो क्वेश्चन आपका मे बी थ्योरेटिकल हो सकता है, मे बी ग्राफ एक्सप्लेनेशन हो सकता है, मे बी न्यूमेरिकल भी हो सकता है। तो इस साइकिल की जो फुल फॉर्म है दैट इज अ वेपर कंप्रेशन साइकिल। यह आज का हमारा टॉपिक है। लेकिन इसको कवर करने से पहले हम कुछ बेसिक्स पे चलते हैं ताकि यहां तक अप्रोच हमारी डेवलप हो सके कि ये साइकिल की क्या नीड थी, कहां से डेवलप हुआ, क्या क्या इसके पैरामीटर्स हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल क्लॉसियस स्टेटमेंट से। थर्मोडायनेमिक्स के सेकंड लॉ का एक बहुत फेमस स्टेटमेंट है क्लॉसियस का स्टेटमेंट। इसके अकॉर्डिंग क्या है, क्लॉसियस के अकॉर्डिंग ऐसी डिवाइस बनाना जो साइक्लिक मैनर में ऑपरेट हो और ऑपरेट होते हुए वो सिर्फ हीट ट्रांसफर के अलावा कोई दूसरा इफेक्ट प्रोड्यूस ना कर पाए, दैट इज द क्लॉसियस स्टेटमेंट। मतलब अगर इसको मैं आसान शब्दों में समझाऊं तो ये चीज है कि ऐसी कोई डिवाइस बनाना इम्पॉसिबल है जो साइक्लिक मैनर में ऑपरेट हो और लो टेम्परेचर से हीट को लेके हाई टेम्परेचर की तरफ रिजेक्ट करवा सके विदाउट एनी इनपुट। अगर इसको मैं डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन करूं आपके सामने तो फॉर एग्जांपल अगर आपका ये है सोर्स, इसका टेम्परेचर है T1 और ये है आपका सिंक और इसका टेम्परेचर है T2। ये यूनिवर्सल्स हैं। T1 इज ऑलवेज ग्रेटर देन T2, यानी सोर्स का टेम्परेचर हमेशा T2 से ज्यादा होता है। तो फॉर एग्जांपल हम ये मान लेते हैं यहां एक ऐसी डिवाइस है जो साइक्लिक मैनर में ऑपरेट हो रही है। साइक्लिक मैनर मींस उसके प्रोसेस कंटिन्यू आपस में रिपीट हो रहे हैं। ये साइकिल यहां से कुछ अमाउंट ऑफ हीट लेती है दैट इज अ Q2 और ये सोर्स की तरफ अमाउंट रिजेक्ट करती है दैट इज द Q1। इस डिवाइस को ऐसा करने के लिए कोई ना कोई वर्क इनपुट की आवश्यकता है। क्यों? इसका कारण है हम ये जानते हैं कि टेम्परेचर हमेशा कहां से कहां फ्लो करता है। टेम्परेचर फ्लो फ्रॉम हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर। ये यूनिवर्सल है, ये कभी चेंज नहीं हो सकता। टेम्परेचर हमेशा हाई से लो, हमेशा ग्रेटर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ आपका टेम्परेचर फ्लो होगा। तो इसका रिवर्स फिनोमेना हमें यहां परफॉर्म कराना है। हमें यहां क्या करना है, रिवर्स इसका फिनोमेना परफॉर्म हो रहा है। ध्यान से देखो आप, हीट आपकी लोअर टेम्परेचर से निकलकर हायर टेम्परेचर की तरफ जा रही है। इसको अभी और आगे एक्सप्लेन करेंगे अपन। तो ऐसा रिवर्स फिनोमेना होने के लिए हमें इसको कोई ना कोई वर्क इनपुट देना पड़ेगा। अब एक्चुअली इसको अगर मैं रेफ्रिजरेशन के रिगार्डिंग बोलूं तो रेफ्रिजरेशन के अंदर हम एक फ्लूइड यूज करते हैं दैट इज नोन एज अ रेफ्रिजरेंट। रेफ्रिजरेंट क्या है? रेफ्रिजरेंट एक ऐसा कूलिंग मीडियम है जो हीट लेता है, आपके लो टेम्परेचर सोर्स से हीट लेगा और उसको उस टेम्परेचर पर कंटिन्यूअसली मेंटेन करेगा। तो ये रेफ्रिजरेंट, सपोज करो कि यहां से रेफ्रिजरेंट इस सिंक से Q2 अमाउंट ऑफ हीट लेता है। ये अमाउंट, ये डिवाइस इसको हाई टेम्परेचर सोर्स पे रिजेक्ट करवाना है। बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, हम लेते हैं हमारा एक रूम का एग्जांपल। ये एक रूम है सपोज करो, क्लियर है? यहां बाहर इसके है एटमॉस्फेयर। हम बात कर रहे हैं इंटेंस समर की, जब बहुत ज्यादा गर्मियां हैं, सीजन है आपका समर का। आपका जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है दैट इज अ TATM और ये आपका TR मतलब रूम टेम्परेचर। तो ये ऑब्वियसली कंडीशन है कि एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर विल बी ऑलवेज ग्रेटर देन रूम टेम्परेचर। जब आपका एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर रूम टेम्परेचर ज्यादा है तो होगा क्या, हीट इस डायरेक्शन में फ्लो करेगी। हीट के इस तरीके से फ्लो करने से क्या होगा, धीरे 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 आपके रूम का टेम्परेचर क्या होगा, रेज होना शुरू हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इस रूम टेम्परेचर हमें क्या करना है, लो करना है।
हमारा टारगेट है इस रूम का टेम्परेचर लो करना। तो कैसे होगा, मेरे को जितना अमाउंट ऑफ हीट इसके अंदर इनपुट है उतना ही अमाउंट ऑफ हीट यहां से निकालना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर 4Q अमाउंट इनपुट है, Q प्लस Q प्लस Q प्लस Q, तो 4Q एग्जिट होना चाहिए। तो अब एक बात गौर से देखो कि लोअर टेम्परेचर से हम कहां रिजेक्ट करवा रहे हैं, हाई टेम्परेचर की तरफ। तो लोअर से हायर की तरफ सेल्फ तो हो नहीं सकता, तो हमने यहां पे एक ऐसी डिवाइस लगानी है जो साइक्लिक मैनर में ऑपरेट होगी, कुछ वर्क कंज्यूम करेगी और इस स्पेस को कंटिन्यू लो टेम्परेचर या डिजायर्ड टेम्परेचर पर मेंटेन करने की कोशिश करेगी। तो ये इसका बेसिक कंसेप्ट है। अब थोड़ा इस पर गौर करते हैं। ये हमारा बेसिक है, क्लॉसियस की वजह से ही इस कंसेप्ट का डिवाइस हुआ रेफ्रिजरेटर या रेफ्रिजरेशन। देखना ये क्या काम कर रहा है। रेफ्रिजरेटर एक ऐसी डिवाइस है जो लो टेम्परेचर सोर्स, लो टेम्परेचर सिंक से कंटिन्यूसली हीट लेगा और हाई टेम्परेचर की तरफ रिजेक्ट करेगा और ये कंटिन्यूसली साइक्लिक मैनर में ऑपरेट होगा। तो वहां जाने से पहले हम इसका कुछ बेसिक समझते हैं। इसका बेसिक्स है क्या। अगर ये एक साइक्लिक डिवाइस है, ये साइक्लिक मैनर में ऑपरेट हो रही है, ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इसलिए है क्योंकि ये वर्क कंज्यूमिंग डिवाइसेज है। रेफ्रिजरेटर इज अ वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस, यानी ये वर्क कंज्यूम करता है, इसलिए ये डायरेक्शन क्या है आपकी, एंटी क्लॉकवाइज है। अब इसमें ये देखना है कि हम जब भी किसी भी इंजन की बात करते हैं, किसी भी सिस्टम की या डिवाइस की बात करते हैं, तो हम ओवरऑल एक पैरामीटर डिफाइन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इंजन की बात करूं तो इंजन के लिए हमने एक पैरामीटर डिफाइन कर रखा है, दैट इज द एफिशिएंसी, जिसको हम नीटा से बताते हैं। ये एफिशिएंसी हमने एक इंजन के लिए डिफाइन कर रखी है कि इंजन कब बेटर होगा, जब उसकी एफिशिएंसी यानी कि दक्षता बहुत ज्यादा होगी। ये पैरामीटर है, क्लियर है। तो इंजन की एफिशिएंसी वेल नोन है कि ये कभी भी ग्रेटर देन 1 नहीं हो सकती। एफिशिएंसी ऑफ इंजन कभी भी इक्वल या ग्रेटर देन 1 नहीं हो सकती, ये चीज हमेशा याद रखो। ना 1 के बराबर होगी ना ग्रेटर देन 1 होगी। एफिशिएंसी ऑफ इंजन इज ऑलवेज लेस देन 1। ये यूनिवर्सल ट्रूथ हम सबको याद है, ये हमारे दिमाग में सबके बैठा हुआ अच्छे से। लेकिन जैसे हम रेफ्रिजरेटर की बात करते हैं, ये हीट इंजन का जस्ट अपोजिट समझ लीजिए आप। हीट इंजन क्या करता था, सोर्स से हीट लेता था, वर्क आउटपुट देता था, सिंक में हीट रिजेक्ट करवाता था। ये उल्टा फंक्शन कर रहा है, हीट ले रहा है आपके सिंक से और आपके Q1 हाई टेम्परेचर सोर्स पे रिजेक्ट करवा रहा है। तो इसके लिए हमने एक पैरामीटर डिफाइन करा, दैट इज द COP, जिसका फुल फॉर्म है कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। ये इसका इंग्लिश नेम है, हिंदी के अंदर इसको निष्पादन गुणांक के नाम से जाना जाता है। और इसके पीछे कोई बड़ी रीजन नहीं है कि हमने एफिशिएंसी की जगह COP क्यों डिफाइन कर दिया सिस्टम के लिए। बहुत छोटा सा रीजन है। अभी मैंने आपको बताया कि एफिशिएंसी की वैल्यू कभी भी 1 से ज्यादा छोड़ो 1 के इक्वल भी नहीं हो सकती। लेकिन जो रेफ्रिजरेटर्स हैं इनकी COP ऑलवेज ग्रेटर देन 1 और इक्वल टू 1 के नियर अबाउट रहती है, ऑलवेज ग्रेटर देन 1। तो यहां एक हमें कंफ्यूजिंग पैरामीटर क्रिएट हो सकता था अगर मैं इसको एफिशिएंसी लिख देता तो हमारे लिए कंफ्यूजन होता ऑलवेज कि एफिशिएंसी ज्यादा होती है या नहीं होती। तो हमने इसको कंफ्यूजन को दूर करने के लिए एक पैरामीटर डिफाइन कर रखा है, दैट इज द COP, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, निष्पादन गुणांक। अब बात करते हैं कि इस निष्पादन गुणांक को कैलकुलेट कैसे किया जाए। बहुत सिंपल सी चीज है COP। जिस तरीके से एफिशिएंसी यानी दक्षता का हमारे पास फॉर्मूला है आउटपुट अपॉन इनपुट, जो भी डिवाइस आपके आउटपुट दे रही है और जो आपने इनपुट दिया, उन दोनों का जो रेशियो है दैट इज द एफिशिएंसी। सेम उसी तरीके से आपकी COP है। COP का फॉर्मूला होता है डिजायर्ड इफेक्ट अपॉन में वर्क इनपुट। डिजायर्ड इफेक्ट का मतलब है कि आप अपनी डिवाइस से क्या चाहते हो। फॉर एग्जांपल मैं मेरे इस डिवाइस से क्या चाह रहा हूं, इस सिंक को इस T2 टेम्परेचर पे मेंटेन करवाना। तो मेंटेन कब होगा, जब ये Q2 हीट कंटिन्यूसली यहां से रिलीज होती रहेगी। इसको रिलीज करने के लिए डिवाइस को क्या चाहिए, वर्क इनपुट। तो ये वर्क इनपुट मिलेगा, साइकिल यहां से Q2 हीट कंटिन्यूसली रिजेक्ट करता रहेगा। अब यहां से जब कंटिन्यूसली आपकी Q2 रिजेक्ट हो रही है, तो मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट है ये, ना कि ये। यहां कितनी हीट जा रही है मेरे को इंटरेस्टेड नहीं है, ना मेरे को ये जानना भी नहीं है कि यहां कितनी हीट जा रही है। मैं इंटरेस्टेड हूं इस हीट में, Q2 अमाउंट पे। तो डिजायर्ड इफेक्ट क्या हो गया इस डिवाइस से मेरा,
कि अमाउंट ऑफ हीट रिजेक्टेड फ्रॉम अ सिंक, कितना अमाउंट ऑफ हीट एक्सट्रैक्टेड किया गया यहां से। तो इसको अपन लिख देते हैं सिंक से निकाली गई ऊष्मा की मात्रा। ये सिर्फ इसके एस्पेक्ट में है, इसको ऑलवेज आप सिंक में याद मत करना, आप ऐसा याद करो कि कोई भी सोर्स से निकाली गई, जिस सोर्स को हम लो टेम्परेचर पे मेंटेन करना चाह रहे हैं, बटे में आपके क्या आ जाएगा, वर्क इनपुट। ये फॉर्मूला सिर्फ इस डायग्राम के रेस्पेक्ट में है, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि इस डिवाइस से हम क्या डिजायर्ड इफेक्ट चाह रहे हैं। मेरा डिजायर्ड इफेक्ट है अभी हाल फिलहाल यहाँ पे Q2 मेरे को डिजायरेबल है, क्योंकि मैं सिंक को कंटिन्यूसली Q2 टेम्परेचर पे मेंटेन करने की कोशिश कर रहा हूं। तो सीओपी का फॉर्मूला यहां से क्या बनेगा, सीओपी ब्रैकेट में हम लिख देते हैं आर, आर डेजिग्नेट, यानी आर किसको दिखा रहा है, रेफ्रिजरेटर को दर्शा रहा है। तो सीओपी ऑफ आर इज इक्वल टू Q2 बटे में वर्क इनपुट। ये बन गया आपका फॉर्मूला, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, कोई बड़ी चीज नहीं है। अब हम इसके अंदर एक चीज करते हैं सिंपल सी, जब आप इस डिवाइस को देखोगे ये साइक्लिक मैनर में ऑपरेट हो रही है, साइक्लिक मैनर है, एंटी क्लॉकवाइज की डायरेक्शन है। अगर मैं यहां पे एनर्जी बैलेंस चेक करूंगा तो आप देखोगे Q2 इज इनपुट, W वर्क इनपुट इज आल्सो इनपुट, ये दोनों इसको क्या है, इनपुट है, आउटपुट है ये Q1। अगर मैं इसमें एनर्जी बैलेंस लगाता हूं, सब कुछ आइडियल स्टेडी है, एनर्जी बैलेंस लगाएंगे तो क्या बनेगा फॉर्मूला, टोटल इनपुट इज इक्वल टू टोटल आउटपुट, दैट इज Q1। यहां से जब आप W की वैल्यू निकालोगे, वर्क इनपुट इज इक्वल टू क्या बन जाएगा, Q1 माइनस Q2। आप उसको रिप्लेस कर सकते हो, COP ऑफ रेफ्रिजरेटर इज इक्वल टू Q2 ओवर Q1 माइनस Q2। ये आपका बन गया COP किसी भी रेफ्रिजरेटर डिवाइस का निकालने का तरीका, चाहे वो रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल हो। अब इसको हम थोड़ा मॉडिफाइड कर लेते हैं, हम जनरली रिवर्सिबल की स्टडीज करते हैं। तो COP ऑफ रेफ्रिजरेटर विद रिवर्सिबिलिटी, और इसको मैं इन शॉर्ट अगर बोलूं तो COP ऑफ कार्नोट रेफ्रिजरेटर, कार्नोट रेफ्रिजरेटर। अगर जब हम ये रिवर्सिबिलिटी की बात करते हैं तो हीट क्या हो जाती है, फंक्शन ऑफ अ टेम्परेचर, ओनली फॉर वैलिड फॉर रिवर्सिबल प्रोसेस। तो रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए मैं इसको किससे रिप्लेस कर सकता हूं, इसके रिगार्डिंग रेस्पेक्टिव टेम्परेचर से, दैट इज द T2 अपॉन में T1 माइनस T2। ये आपका क्या बन गया, COP ऑफ अ कार्नोट रेफ्रिजरेटर, COP ऑफ अ रेफ्रिजरेटर। ये आप किसी के लिए भी अप्लाई करो, चाहे प्रोसेस, चाहे डिवाइस आपकी रिवर्सिबल मैनर में हो चाहे इरिवर्सिबल मैनर में हो, ये आपके सिर्फ और सिर्फ रिवर्सिबल मैनर में जो साइकिल ऑपरेट हो रही है उसके लिए वैलिड है। लेकिन जनरली यहां क्या एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है, कंफ्यूजन क्या क्रिएट होता है मैं आपको बताता हूं। COP का फॉर्मूला हम सबने याद कर लिया, COP ऑफ कार्नोट रेफ्रिजरेटर यानी हाईली रिवर्सिबल, इससे ज्यादा रिवर्सिबल कुछ भी नहीं है। फॉर्मूला हमने याद कर लिया T2 अपॉन T1 माइनस T2। जनरली कंफ्यूजन क्या होता है, लोग जो इन चीजों को ध्यान से नहीं देखते, यहां मैंने कर दिया T1, यहां मैंने कर दिया T2। ये कोई यूनिवर्सल थोड़ा ना, मैं सोर्स को हमेशा T1 बोलूंगा, मैं सिंक को भी T1 बोल सकता हूं, लेकिन कंडीशंस चेंज हो जाएंगी, T2 विल बी ग्रेटर देन T1। अब जो स्टूडेंट इस फॉर्मूले को रट के गया वो आंसर निकालेगा गलत। तो हमें क्या करना है, ये हमेशा लोअर टेम्परेचर है, ये हमेशा हायर टेम्परेचर है। क्लियर है ये चीज? तो हम इस फॉर्मूले को मॉडिफाई कर लेंगे, COP ऑफ रेफ्रिजरेंट कौन सा, कार्नोट रेफ्रिजरेशन सिस्टम। T2 कौन सा था, पहले हमारे केस के अंदर T2 कौन सा था, ये सिंक। T1 था हमारा सोर्स, T1 इज ग्रेटर देन T2। तो T2 आपका क्या था, लोअर टेम्परेचर, तो हम इसको लिख देते हैं TL। हमारे याद रखने के लिए, सुविधा के लिए हम इसको ऐसे ट्रीट करेंगे, और T1 आपका TH और TL। ये फॉर्मूला आपको हमेशा रिमेंबर यानी याद रखना है। तो COP कभी भी निकालनी हो आपको रेफ्रिजरेशन सिस्टम जो रिवर्सिबल मैनर में ऑपरेट हो रहा हो, कैसे निकालोगे, जो भी आपको सोर्स और सिंक के टेम्परेचर दे रखे होंगे उसमें जो लोवेस्ट होगा उसको ऊपर रखो और नीचे क्या रखो, हाईएस्ट और लोवेस्ट का डिफरेंस। अब यहां पे एक और गलती,
यहां पे एक मिस्टेक और क्या है कि जब भी आपको टेम्परेचर लिमिट गिवन होती है, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं कि वो टेम्परेचर को डायरेक्ट डिग्री सेंटीग्रेड में यहां पुट करते हैं। याद रखना, न्यूमेरिकल जब भी करना है, चेंज टेम्परेचर ऑलवेज इन केल्विन, हमेशा टेम्परेचर को केल्विन में बदल के ही रखना है। ये न्यूमेरिकल की एक टिप है, इसको याद रख लो। आप कभी भी डिग्री सेंटीग्रेड के अंदर इसके अंदर आप डेटा पुट नहीं करोगे, अदरवाइज आपको एरर मिलेगी ही मिलेगी। तो बात आती है कि डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को केल्विन में कैसे बदला जाए। जो भी डिजायरेबल टेम्परेचर आपको गिवन है उसके अंदर आपको केल्विन में बदलने के लिए क्या करना है, सिंपल आपको 273 ऐड करना है, दैट इज द केल्विन टेम्परेचर जो भी गिवन है। फॉर एग्जांपल हम एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, 20 डिग्री सेंटीग्रेड, ये आपको गिवन टेम्परेचर, इसको केल्विन में बदलना है। कैसे बदलेंगे, केल्विन इज इक्वल टू कैसे बदलेगा, ये टेम्परेचर आप यहां पुट कीजिए, 20 प्लस 273 दैट इज इक्वल टू 293 केल्विन। माइनस में होता तो ये पहला, दूसरा एग्जांपल देख लेते हैं, माइनस का ले लो, माइनस का 5 डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड, इसको हमें कन्वर्ट करना हो तो -5 प्लस 273 दैट कम्स 268 केल्विन। क्लियर है चीज। तो ये यहां तक का बेसिक्स है जो हमें आगे काम आएगा। ये बार बार टर्मिनोलॉजी काम आती है इसके अंदर कि सीओपी क्या है, सीओपी क्या है, तो यहां थोड़ा कुछ क्लियर हुआ होगा आपको कि सीओपी की क्या इंपॉर्टेंस है और क्यों हमने यहां पे पैरामीटर को सीओपी से ही रिलेट किया। अब हमारे बेसिक कंसेप्ट पे आते हैं जो है वेपर कंप्रेशन साइकिल। इस साइकिल का एक नाम और है, डिफरेंट डिफरेंट बुक्स हैं, अलग अलग बुक्स हैं जो अलग अलग नाम से इसको बुलाती हैं। V फॉर वेपर, C फॉर कंप्रेशन, R फॉर रेफ्रिजरेंट या रेफ्रिजरेशन, S फॉर सिस्टम। ये क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूं ये ऑब्जेक्टिव के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि जनरली बुक्स के अंदर हम हमेशा इसको VCC के नाम से याद रखते हैं। कभी कभार क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि ट्रिपल एस साइकिल किससे रिलेटेड है, RAC में किस टॉपिक से रिलेटेड है, तो ये सब चीजें एक ही है। S फॉर स्टैंडर्ड सिंगल स्टेज सैचुरेशन साइकिल, तो ये तीनों नाम एक ही साइकिल के हैं, चाहे वेपर कंप्रेशन हो, चाहे आपका VCRS हो, चाहे आपका ट्रिपल एस हो। ट्रिपल एस जो नाम है, स्टैंडर्ड सिंगल स्टेज सैचुरेशन साइकिल, ये अपने आप में पूरी एक डिटेल है। ये डिटेल कैसे है अब मैं इसको आपको एक्सप्लेन करता हूं। वेपर कंप्रेशन साइकिल। अब इसके अंदर एक चीज तो हमें क्लियर है कि जो हमारा फ्लूइड है वो वेपर है। वेपर इट मींस वो फेज चेंज करेगा। जनरली हम उसके अंदर क्या पुट करेंगे, जो हमारा रेफ्रिजरेंट है वो फेज चेंज की कैपेसिटी रखता है। वेपर इज अ सिंपल गैसियस स्टेट, यानी गैसीय अवस्था जो होंगी द्रव की वो वेपर कहलाती है। कंप्रेशन यानी उसके अंदर हम उसको कंप्रेस करेंगे। और साइकिल का मैनर तो आपको पता ही है कि वो कंटिन्यूसली रोटेट होगा रेफ्रिजरेंट एक क्लोज साइकिल लूप में। तो इसके अंदर जो सबसे पहले कंपोनेंट्स की रिक्वायरमेंट है, साइकिल को पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि उसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट है। सबसे पहला कंपोनेंट इस साइकिल का इंपॉर्टेंट है, दैट इज द कंप्रेसर। दूसरा कंपोनेंट जो आने वाला है वो इसी की वजह से आने वाला है, दैट इज द कंडेंसर। तीसरा कंपोनेंट है आपका एक्सपेंशन डिवाइस, और फोर्थ है आपका इवेपोरेटर। ये चार कंपोनेंट हैं, चारों कंपोनेंट से ब्लॉक डायग्राम बनाएंगे, अभी साइकिल बनाएंगे। थोड़ा इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं कंप्रेसर। व्हाट इज अ कंप्रेसर? कंप्रेसर क्या चीज है?
कंप्रेसर एक ऐसी डिवाइस है जो गिवन फ्लूइड का प्रेशर रेज का काम करती है। जो गिवन फ्लूइड का क्या करेगी? प्रेशर रेज का काम करने का काम करेगी। बहुत बेसिक्स है। प्रेशर को रेज करेगा, प्रेशर रेज होगा तो क्या होगा? टेम्परेचर भी आपका रेज करेगा। ये कुछ बेसिक्स है, इसको याद करो आप। सेकंड है कंडेंसर। कंडेंसर का काम क्या है? जो भी हाई टेम्परेचर रेफ्रिजरेंट एंटर करेगा, हम सिर्फ आइडियल केस की बात कर रहे हैं, उसको वो सैचुरेटेड लिक्विड में बदलेगा। अभी सिर्फ आप इसका नाम देखिए, सब चीजें आगे एक्सप्लेन होंगी। एक्सपेंशन डिवाइस का क्या काम है? एक्सपेंशन डिवाइस का काम है कि जो सैचुरेटेड लिक्विड है कंडेंसर से निकलेगा, वो कहां एंटर करेगा? एक्सपेंशन डिवाइस में। यहां पे उसका आइसेंथैल्पिक मैनर में एक्सपेंशन होगा, जिसको हम थ्रॉटलिंग प्रोसेस के नाम से भी जानते हैं। थर्मोडायनेमिक्स में ये प्रोसेस आपने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा होगा कि थ्रॉटलिंग प्रोसेस किसको बोलते हैं। थ्रॉटलिंग प्रोसेस एक आइसेंथैल्पिक प्रोसेस होता है जिसके अंदर हम फ्लूइड का प्रेशर और टेम्परेचर दोनों को डिक्रीज करते हैं। क्या होता है? प्रेशर भी डिक्रीज होता है और टेम्परेचर भी डिक्रीज होता है। ये शॉर्टकट्स मैनर है, इससे आपको याद रहेगा कि क्या क्या किस चीज की चीज है। अगर मैं इसको पूरी डिटेल लिखूंगा आपको भी पढ़ने में समस्या होगी। इससे आपको क्लियर इंडिकेशन मिल रहा है, P फॉर प्रेशर, T फॉर टेम्परेचर, दोनों रेज हो रहे हैं, उसमें दोनों डिक्रीज हो रहे हैं। फोर्थ है आपका इवोपरेटर। यही मेन कंपोनेंट है, या आप उसको ये कह सकते हो रेफ्रिजरेटर स्पेस है, जिसके अंदर आपको सिस्टम रखते हो या कोई ऑब्जेक्ट रखते हो जिसको आपको कूल करना है। तो यहां पे क्या होगा? ऑब्जेक्ट जो आपको कूल करना है वो यहां पे प्लेस किया जाएगा। तो ऑब्वियस ही बात है, इवोपरेटर क्या करेगा? आपके ऑब्जेक्ट से हीट लेगा और उसको क्या करेगा? कूल करेगा, उस टेम्परेचर पे कंटिन्यूअसली मेंटेन करेगा। कंटिन्यूअसली मेंटेन करने के लिए एक साइकिल बननी चाहिए। साइकिल मतलब ये जो रेफ्रिजरेंट की मैं बात कर रहा हूं, वो कंटिन्यूअसली इन सब सिस्टम से गुजरना चाहिए। तो सबसे पहले सिस्टम की स्टेज आती है आपकी कंप्रेसर। यानी सबसे पहले आपका रेफ्रिजरेंट एंटर करेगा कंप्रेसर के अंदर। कंप्रेसर के अंदर गया तो क्या काम होगा? प्रेशर और टेम्परेचर दोनों उसके रेज होंगे। जैसे दोनों रेज होंगे, अब हमें क्या करना है? उनके जो कंप्रेसर का जो आउटलेट है वो कहां जाता है? हमेशा कंडेंसर के इनलेट पे। कंडेंसर के इनलेट पे कंप्रेसर का आउटलेट हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर वाला जो गैसियस स्टेट है या जिसको वेपर स्टेट है वो एंटर करेगी कंडेंसर में, और इसका एग्जिट आप हमेशा याद रखिए सैचुरेटेड लिक्विड ही आएगा। ये आइडियल स्टेट है, रिवर्सिबल प्रोसेस की बात करते हैं, हमने इसके अंदर कोई फ्रिक्शन कुछ एनकाउंटर नहीं किया है। तो कंडेंसर का एग्जिट ऑलवेज क्या आएगा? सैचुरेटेड लिक्विड। ये सब चीजें क्या है? सैचुरेटेड लिक्विड, ये सब आपको अभी ग्राफ में क्लियर होंगी। कंडेंसर का जो एग्जिट है वो हमेशा एक्सपेंशन डिवाइस में एंटर करेगा। क्यों? क्योंकि अब हमें इवोपरेटर से हीट लेनी है, और इवोपरेटर में जिस ऑब्जेक्ट से हीट लेनी है, अगर हमारा रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर उससे कम नहीं हुआ तो वो हीट कैसे लेगा? अभी हमने क्या बात करी थी? टेम्परेचर हमेशा हाई से लो। तो इसका टेम्परेचर रेफ्रिजरेंट के टेम्परेचर से ज्यादा होगा तो ये हीट देगा रेफ्रिजरेंट को, वरना कैसे देगा? तो एक्सपेंशन डिवाइस यही काम करती है, इसलिए हमें एक्सपेंशन डिवाइस को एम्प्लॉय करना पड़ रहा है। तो एक्सपेंशन डिवाइस के अंदर हम क्या करेंगे? उसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों डिक्रीज करेंगे। जैसे ही टेम्परेचर डिक्रीज होगा तो वो लो टेम्परेचर का रेफ्रिजरेंट इवोपरेटर की ट्यूब में से पास होगा। अब इवोपरेटर की ट्यूब में से जब आपका रेफ्रिजरेंट पास हो रहा है तो उसी ड्यूरेशन के दौरान आपका ऑब्जेक्ट जो अंदर है, जो आपके रेफ्रिजरेंट के टेम्परेचर से ज्यादा टेम्परेचर मेंटेन रखा है, वो धीरे धीरे क्या करेगा? उस इवोपरेटर को हीट देगा, और यहां से इवोपरेटर से आपका रेफ्रिजरेंट हीट लेगा और सैचुरेटेड वेपर या वेपर स्टेट में या सुपर हीटेड वेपर की स्टेट में एग्जिट करेगा, और एग्जिट क्या करेगा? वो वापस से कंप्रेसर में एंटर कर जाएगा। मेरे हिसाब से आपको यहां तक कुछ समझ आया होगा आइडिया कि अब हम क्या क्या कंपोनेंट हैं, साइकिल कैसे ऑपरेट होती है। अब इस पे हम बात करते हैं किस किस प्रोसेस पे ऑपरेट होता है। इनके प्रोसेस क्या है जिससे हम ग्राफ बनाएंगे, जो डायग्राम बनाएंगे हम टीएस और पीएच कर्व बनाएंगे। तो सबसे पहले हम आइडियल स्टेट के अंदर या रिवर्सिबिलिटीज को काउंट करते हुए चलेंगे। तो जो हमारा कंप्रेसर है दैट इज जो जिस प्रोसेस को फॉलो करेगा दैट इज द आइसेंट्रोपिक प्रोसेस मैं आपको बता देता हूं सारे कि किस किस प्रोसेस को ये फॉलो करते हैं। कंप्रेसर आपको फॉलो करता है आइसेंट्रोपिक मींस जहां पे एंट्रोपी का मान नियत रहेगा, एंट्रोपी विल रिमेन कांस्टेंट, एंट्रोपी नियत रहेगी। कंडेंसर हो चाहे इवोपरेटर हो, ये एक तरीके से हीट एक्सचेंजर की तरह काम करते हैं। और एक चीज हमेशा याद रखना, थर्मोडायनेमिक्स में हीट एक्सचेंज के प्रोसेस दो ही मोड में है,
या तो आपके कांस्टेंट प्रेशर है या कांस्टेंट वॉल्यूम है, लेकिन जनरली हम हमेशा कांस्टेंट प्रेशर को ऑप्ट करते हैं। उसका रीजन है बिकॉज सीपी इज ऑलवेज ग्रेटर देन सीवी, सीपी का मान हमेशा सीवी से ज्यादा होता है, इसलिए तो हम यहां पे क्या लेंगे, कांस्टेंट प्रेशर, कांस्टेंट प्रेशर का प्रोसेस इसमें ऑप्ट करेंगे, यानी कि दाब नियत रहेगा, प्रेशर का मतलब दाब, दाब आपका क्या रहेगा, नियत रहेगा, नियत दाब पे जो कंप्रेसर का आउटलेट है वो कंडेंसर में कहां तक जाएगा, सैचुरेटेड लिक्विड तक। इसके बाद आपका एक्सपेंशन डिवाइस, इसकी बात अपन कर ही चुके हैं, ये होगा आइसेंथैल्पिक। आइसेंथैल्पिक का मतलब है कि एंथैल्पी का मान क्या रहेगा, नियत, इसको हम स्मॉल एच और इसको स्मॉल एस से डेजिग्नेट करते हैं, यानी स्मॉल एस से दर्शाते हैं और इसको स्मॉल एच से दर्शाते हैं। स्मॉल का मतलब है कि पर यूनिट मास। इवोपरेटर भी आपका क्या है, एक टाइप ऑफ हीट एक्सचेंजर है, वो भी आपके कांस्टेंट प्रेशर पर ही काम करेगा। तो यहां तक हमने ये देख लिया कि इनको क्या करना है और कौन से प्रोसेस को फॉलो करते हुए करना है, ये चीज हमें एकदम क्रिस्टल क्लियर है। अब हम बनाएंगे इसका डायग्राम, डायग्राम बहुत ध्यान से समझना अच्छी चीज है और इसी को फॉलो करूंगा मैं इन सब चीजों को। ये बीसीसी साइकिल हमने अब स्टार्ट करी है। इस बीसीसी साइकिल का अभी हमने बात करी थी कि इसका डायग्राम हम इसको ड्रॉ करेंगे, तो ये इसका सबसे पहले है ब्लॉक डायग्राम। ब्लॉक डायग्राम का मतलब इनके कंपोनेंट्स का अरेंजमेंट क्या है। सबसे पहली चीज है कंप्रेसर, बात कर चुके हैं हम। ये क्या करेगा, जो भी यहां से वेपर फेज आएगा रेफ्रिजरेंट का, तो रेफ्रिजरेंट याद रखना हम सिंपल बीसीसी की बात कर रहे हैं, अभी मैंने कोई कंडीशन इसके अंदर पुट नहीं करी है। सिंपल बीसीसी की आपको कंडीशन हमेशा याद रखनी है कि इनलेट स्टेज इज ऑलवेज सैचुरेटेड वेपर, जिसको आप ड्राई वेपर भी बोल दो। तो यहां जो रेफ्रिजरेंट एंटर करेगा दैट इज द ड्राई सैचुरेटेड, ड्राई सैचुरेटेड। तो यहां से ड्राई सैचुरेटेड वेपर आपके अंदर एंटर करी रेफ्रिजरेंट की, यहां पे जब कंप्रेसर का एग्जिट होगा दैट इज द सुपर हीटेड वेपर, सुपर हीटेड वेपर, रेफ्रिजरेंट की सुपर हीटेड वेपर यहां से एग्जिट करेगी। ये वेपर यहां से एंटर करेगी कंडेंसर के अंदर। कंडेंसर के अंदर हमने कूलिंग वाटर के चैनल्स दिए हुए हैं, ये कूलिंग वाटर यहां से अंदर आया और यहां से एग्जिट कर गया। तो ये जितनी हीट है क्यूसी अमाउंट ऑफ हीट ये क्या करेगा, ले लेगा। क्यूसी अमाउंट हमने सी डेजिग्नेशन फॉर कंडेंसर, ये कंडेंसर से निकाली गई ऊष्मा को, हीट को दर्शा रहा है। तो यहां से आपकी जो वेपर एंटर करेगी वो तो सुपर हीटेड है, लेकिन एग्जिट आपको हमेशा याद रखना है कि यहां से निकलने वाला ऑलवेज क्या होगा, आपका सैचुरेटेड लिक्विड। इसकी बात कर चुके हैं अपन, ये होगा आपका ऑलवेज सैचुरेटेड लिक्विड। ये सैचुरेटेड लिक्विड एंटर करेगा आपके एक्सपेंशन डिवाइस में। एक्सपेंशन डिवाइस में क्या होगा, इसका एक्सपेंशन होगा। एक्सपेंशन होने के बाद यहां पे आपको मिलता है वेट मिक्सचर। इस वेट मिक्सचर को मैं भी ग्राफ में आपको थोड़ा क्लियर करूंगा। ये वेट मिक्सचर अगेन इवोपरेटर में जाएगा। ये वेट मिक्सचर इस इवोपरेटर के अंदर जो भी हमने ऑब्जेक्ट रखा है उससे हीट लेगा, वही हीट इस रेफ्रिजरेंट को पास ऑन होगी, तो रेफ्रिजरेंट की हीट लेगा और अगेन आपके ड्राई सैचुरेटेड स्टेट में पहुंच जाएगा। तो ये जो मैंने बात करी है इसी को मैं आपको इस पर एक्सप्लेन करता हूं। नंबर 1 है पॉइंट 1, ये जो ग्राफ दिख रहा है आपको, ये टीएस डायग्राम का, ये कहलाता है डोम। ये आगे जाके कंप्लीट होता है, तो ये आपका कंप्लीट है डोम। इस डोम का सपोज करो ये यहां जाके कहीं मीट करता है लाइक दिस, तो ये इसका बनता है क्रिटिकल पॉइंट। क्रिटिकल पॉइंट से लेफ्ट साइड जो कर्व दिख रहा है आपको, दैट कर्व इज नोन एज अ सैचुरेटेड लिक्विड कर्व। ये पूरा कर्व सैचुरेटेड लिक्विड कर्व है, ये सैचुरेटेड वेपर कर्व है। यानी यहां पे ड्राइनेस फ्रैक्शन की वैल्यू होगी ऑलवेज 0, यहां पे ड्राइनेस फ्रैक्शन की वैल्यू होगी 1। ड्राइनेस फ्रैक्शन आप थर्मोडायनेमिक्स में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ चुके हो, मैं आपको बस थोड़ा सा रिवाइज करवाता हूं। यहां पे जो आपका फेज रहता है दैट इज द लिक्विड, इसको कभी कभार कंप्रेस्ड लिक्विड या सबकूल्ड लिक्विड के नाम से भी जाना जाता है। ये आपको आता है आपका वेट रीजन एंड दिस इज द सुपर हीटेड रीजन। ये 3 रीजन इसके अंदर ग्राफ के अंदर बटे हैं। तो मैंने आपको क्या बताया, हम यहीं से स्टार्ट करते हैं। सिंपल बीसीसी साइकिल की बात हो रही है। सिंपल, ये वर्ड दिख जाए तो समझ जाना पॉइंट 1 यही है। पॉइंट 1 मतलब ड्राई सैचुरेटेड, ये मैंने ब्लॉक डायग्राम में भी लिख दिया है, इस चीज को आप ध्यान से देखो। तो पॉइंट 1 ड्राई सैचुरेटेड पे आपकी वेपर की स्टेट ये रही, एग्जैक्ट इस पॉइंट पर, इस ग्राफ पर होनी चाहिए और पे नहीं होगी। यहां से कंप्रेसर के अंदर एंटर करा तो कंप्रेसर का प्रोसेस कौन सा है, कांस्टेंट एंट्रोपी। एंट्रोपी नीचे ग्राफ में यानी एक वर्टिकल लाइन आएगी, यानी S1 बराबर क्या होगा,
S2, S1 और S2 के मान बराबर होंगे तो एक सीधी वर्टिकल लाइन आ गई, ये आ गई सपोज करो 2 क्या है आपका कंप्रेसर का एग्जिट, यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पे आप कौन से जोन के अंदर लाई कर रहे हो, सुपर हीटेड, इसलिए आपकी वेपर कौन सी हो गई, सुपर हीटेड वेपर। ये सुपर हीटेड वेपर अब एंटर करती है कंडेंसर में, तो ये 2 पॉइंट क्या हो गया, कंप्रेसर का एग्जिट हो गया और कंडेंसर का इनलेट हो गया। ये 2 पॉइंट जब एंटर करेगा तो कहां बाहर आएगा, 3 पॉइंट आपका सैचुरेटेड लिक्विड। ये देखो ये ग्राफ एग्जैक्ट यही आना चाहिए इस पॉइंट पे, ये लाइन एग्जैक्ट यही आनी चाहिए। ये पूरी लाइन आप ध्यान से देख लीजिए, कुछ लोग इसको यूं बनाते हैं, कुछ इसको यूं बनाते हैं, ऐसी गलती मत करना। ग्राफ के कर्व बदलते ही उसके मायने बदल जाएंगे। पॉइंट 3 है आपका सैचुरेटेड लिक्विड, यानी संतृप्त द्रव की अवस्था है ये। 3 के बाद आप ये कहां एंटर करेगा, एक्सपेंशन डिवाइस। एक्सपेंशन डिवाइस के अंदर क्या होना है, इसका थ्रॉटलिंग प्रोसेस के थ्रू एंथैल्पी कांस्टेंट रहते हुए प्रेशर और टेम्परेचर दोनों डिक्रीज होने। तो देखो प्रेशर तो आप इसके अंदर ऑब्जर्व नहीं कर पाओगे, लेकिन ध्यान से देखोगे तो T3 ये रहा, T4 ये रहा, तो दोनों आप टेम्परेचर इजीली देख पा रहे हो, टेम्परेचर इस डायरेक्शन में रेज कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है T3 T4 से बड़ा है, तो T4 आपका क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। 4 to 1 है आपका इवोपरेशन। 4 स्टेट को मैं आप ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूं, वेट मिक्सचर, और ऊपर देखो क्या लिखा हुआ है, वेट रीजन। वेट का मतलब क्या है, यहां पे मिक्सचर है किसका, लिक्विड प्लस वेपर का, यानी जो रेफ्रिजरेंट आपको इसके अंदर मिलने वाला है उसमें कुछ पार्ट लिक्विड होगा और कुछ पार्ट ऑलरेडी वेपर होगी। वेपर क्यों होगी, ड्यूरिंग एक्सपेंशन वो हीट गेन करेगा, तो यहाँ वेपर और लिक्विड का मिक्सचर है। तो इसमें जो बचा हुआ लिक्विड है वो आपके ऑब्जेक्ट से हीट लेगा और वो हीट लेके सैचुरेटेड स्टेट में बदल जाएगा, और इस तरीके से ये कंटिन्यूअसली एक साइक्लिक मैनर में साइकिल ऑपरेट होती रहेगी। तो रेफ्रिजरेंट क्या करेगा, इन पार्ट्स में से कंटिन्यूअसली साइकिल घूमता रहेगा और इससे हीट लेगा कहां पे, यहां पे सपोज करो इवोपरेटर में आपने कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो उस ऑब्जेक्ट से आपको क्या लेगा, हीट लेगा और रेफ्रिजरेंट आपका ड्राई सैचुरेटेड में बदल जाएगा। तो ये तो है इसका टीएस डायग्राम। लास्ट 2-3 सालों के अंदर इसका पीएस डायग्राम बहुत बार पूछा गया है। पी मतलब प्रेशर, एस मतलब एंथैल्पी। इस पे मैं आपको थोड़ा फोकस करवाना चाहूंगा। तो ये इसका डोम है, पीएच पे ये इसका डोम है। एक चीज हमेशा याद रखना, ग्राफ पे जितनी डिटेलिंग आप लोग दोगे उतने मार्क्स आप गेन करोगे। यहाँ पे स्पेस ही कंस्ट्रेंट है, इसलिए मैंने नाम यहाँ लिखे हैं और प्रोसेस कौन से को फॉलो कर रहा है वो यहाँ लिखे हैं। तो आप कोशिश ये करना कि ज्यादा से ज्यादा डिटेलिंग एक ग्राफ में देने की कोशिश करना। तो 1 पॉइंट हमारा क्या है, ड्राई सैचुरेटेड, ड्राई सैचुरेटेड इस पाथ पे है, तो ये देखो ये रहा। इसका क्रिटिकल पॉइंट यहाँ होगा, ये आपका होगा यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट। क्रिटिकल पॉइंट की राइट हैंड साइड में सारी लाइन क्या है आपकी, सैचुरेटेड वेपर और इधर है सैचुरेटेड लिक्विड। तो 1 से स्टार्ट करा हमने, ये रहा 1, ये रहा 1, 1 से 2 कांस्टेंट एंट्रोपी। अब नीचे एंट्रोपी तो है नहीं जो वर्टिकल लाइन आएगी, लेकिन एंथैल्पी है। तो एक चीज हमेशा याद रखना कि कंप्रेसर के अंदर जब भी प्रेशर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो 100% एंथैल्पी बढ़ेगी ही बढ़ेगी। इस चीज को आप ध्यान से देख लो। H1 ये रहा, H2 ये रहा, तो H2 कहां है, टुवर्ड्स 2 आगे की तरफ चल रहा है। H एक्सेस पे क्या हो रही है, इसकी वैल्यू इंक्रीज हो रही है। तो 2 पॉइंट तक आ गए हम। 2 से 3 मैंने देखा कौन सा प्रोसेस है, कांस्टेंट प्रेशर हम बात कर चुके हैं। कंडेंसर के अंदर 2 पे एंट्री होगी, सैचुरेटेड लिक्विड पे निकलेगा। इधर क्या है आपका, P है, वर्टिकल एक्सिस पे P है, तो P कांस्टेंट रहना है, मतलब एक हॉरिजॉन्टल लाइन आएगी, यानी कि P2 और P3 की वैल्यू एग्जैक्ट इक्वल होगी। 3 के बाद आपका एक्सपेंशन होगा, 3 to 4 आपका क्या है, आइसेंथैल्पिक। आइसेंथैल्पिक मतलब एंथैल्पी विल रिमेन कांस्टेंट। ये वाला जो एक्सपेंशन डिवाइस है ये किस पे काम करेगा, एंथैल्पी कांस्टेंट। और एंथैल्पी देखो नीचे आपके हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे है, तो यहाँ पे क्या होगा, 3 और 4 बराबर होंगे, इसीलिए वर्टिकल लाइन। और 4 से 1 फिर से आपका क्या है, इवोपरेटर। आप देखोगे तो कंडीशंस अभी भी चेंज नहीं हुई है। ड्राई सैचुरेटेड, 2 सुपर हीटेड, 3 सैचुरेटेड लिक्विड और 4 आपका फिर से वेट रीजन में। तो ये इनकी साइकिल्स है। इन ग्राफ को थोड़ा ध्यान से समझना, उनको अच्छे से नोट करना, क्योंकि ये ग्राफ आपके पिछले 3 सालों से कंटिन्यूस पूछे जा रहे हैं और ये ब्लॉक डायग्राम आपको बनाना ही बनाना है। जब भी वीसीसी साइकिल एक्सप्लेन करने को आती है तो आपको इसके दोनों ग्राफ ब्लॉक डायग्राम के साथ, और एक छोटा सा डेरिवेशन है जिसके अंदर हम सीओपी और वीसीसी कैलकुलेट करते हैं, तो हम उसी की तरफ आगे प्रोसीड कर रहे हैं। सीओपी और वीसीसी, हमें सीओपी निकालनी है। सीओपी अभी अभी अपन ने डिस्कस करी थी, छोटा सा फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है, डिजायर्ड इफेक्ट। हम इस साइकिल से क्या चाहते हैं, बटे में इसका वर्क इनपुट। बहुत सिंपल फॉर्मूला है। तो वर्क इनपुट कहां है, सिर्फ एक कंप्रेसर। ये कंप्रेसर ही एक ऐसी चीज है जो वर्क ले रहा है और कहीं वर्क नहीं है। आप ध्यान से देखोगे एक्सपेंशन डिवाइस में कोई वर्क इनपुट नहीं है। कंडेंसर एक हीट एक्सचेंजर है, हीट एक्सचेंजर कभी कोई वर्क इनपुट नहीं लेता, ये भी हीट एक्सचेंजर है। तो फॉर एग्जांपल मैं मान लेता हूं कि QC
यानी कंडेंसर से एटमॉस्फेयर में रिजेक्ट की हुई ऊष्मा की मात्रा। QE रेफ्रिजरेंट में इस बॉडी से, मैं यहां छोटी सी बॉडी बना रहा हूं, होप आपको विजिबल होगी। ये एक ऐसी बॉडी है जिसका मैं टेम्परेचर मेंटेन करना चाहता हूं, मैंने इसको इक्वेटर के अंदर डाल दिया। तो इसका टेम्परेचर इस रेफ्रिजरेंट जो पास ऑन हो रहा है उससे ज्यादा होगा तो ही हीट देगा। तो ये QE वही अमाउंट है जो इससे निकलेगा। तो रेफ्रिजरेंट ने गेन करा, गेन करके ड्राई सैचुरेटेड आ गया। तो डिजायर्ड इफेक्ट क्या है? क्या मैं इस हीट में इंटरेस्टेड हूं या इस हीट में इंटरेस्टेड हूं? मैं ऑलवेज इसमें इंटरेस्टेड हूं। मैं रेफ्रिजरेटर की बात कर रहा हूं। रेफ्रिजरेटर से मेरा फंक्शन क्या है? इस चीज को ठंडा करना। मेरे को ये मतलब नहीं है कितनी हीट है। तो इस हीट को मैं डिजायर्ड इफेक्ट बनाता हूं, दैट इज अ QE। क्लियर है? अपॉन में वर्क इनपुट कंप्रेसर, तो WC, इसको मैं लिख देता हूं कंप्रेसर, दैट इज अ कंप्रेसर वर्क। और ये कौन सा हीट है? इवोपरेटर हीट इनपुट, जो रेफ्रिजरेंट आपका हीट लेगा। फॉर सेक इसमें हम कैलकुलेशन नहीं कर सकते, तो ऑलवेज हम साइकिल्स में क्या करते हैं? एंथैल्पी के बारे में बात करते हैं। चाहे हीट हो चाहे वर्क हो, दोनों को मैं क्या करूंगा? एंथैल्पी में बदल लूंगा। कैसे बदलूंगा? आपको SFE इक्वेशन को एम्प्लॉय करना, जिसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी दोनों को जीरो मानते हुए इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास ये सीधे सीधे फॉर्मूले आते हैं। तो QE ये हीट इनपुट है, इवोपरेटर के अंदर ये हीट इनपुट है, उसका फॉर्मूला क्या बनेगा? दैट इज H1 माइनस H4। यूनिट ध्यान से देखना, इसकी यूनिट है किलोजूल पर केजी, किलोजूल पर केजी। अगर इसको किलोवाट में मेरे को सपोज कन्वर्ट करना है तो सिंपल सी चीज है, आप इसको स्मॉल QE याद कीजिए। कैपिटल QE को क्या करोगे? m डॉट इंटू H1 माइनस H4। m डॉट क्या है? आपकी मास फ्लो रेट, द्रव्यमान प्रवाह दर, इसकी यूनिट होती है केजी प्रति सेकंड। जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करते हो तो आपको यूनिट मिल जाती है किलोवाट। अब न्यूमेरिकल में आपको ध्यान देना है कि वो आपसे ये पूछ रहा है, ये पूछ रहा है, इस चीज पे आपको फोकस रखना है कि फॉर्मूला ये यूज करना है या ये यूज करना है। तो QE की तो बात हो गई, अब बात करते हैं वर्क की। वर्क प्रोसेस कहां है? 1 से 2। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा इसका? m डॉट H2 माइनस H1। इसकी यूनिट भी क्या आएगी? किलोवाट। मैं इस फॉर्मूले को उठा के यहां पुट करता हूं। COP का फॉर्मूला बना m डॉट H1 माइनस H4 अपॉन में m डॉट H2 माइनस H1। m डॉट से m डॉट कैंसिल हो जाएगा, तो COP ऑफ VCC क्या बन गया फॉर्मूला? H1 माइनस H4 अपॉन में H2 माइनस H1। एक सिंपल सा फॉर्मूला है, मैं आपको थोड़ा हिंट देता हूं ये वैल्यूज कैसे कैलकुलेट होगी। H1 के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इनकी टेबल्स होती हैं, जो भी रेफ्रिजरेंट आप यूज करोगे उस रेफ्रिजरेंट से आपको पर्टिकुलर प्रेशर, एक दिए गए दाब या ताप पर यहाँ पे एंथैल्पी का मान लेना है। मैं आपको सिर्फ हिंट दे रहा हूं कैसी होगी टेबल। पहले प्रेशर लिखा होगा, फिर सैचुरेशन टेम्परेचर लिखा होगा और एंथैल्पी के मान लिखे होंगे, कुछ इस तरीके से। उदाहरण के लिए मैं ले लेता हूं, यहाँ पे 20 किलो पास्कल है, टेम्परेचर है सपोज करो आपका -25 डिग्री सेल्सियस। किसी भी रेफ्रिजरेंट के लिए हो सकती है ये। एंथैल्पी के 3 पार्ट होते हैं, HF, HFG और HG। लिक्विड एंथैल्पी या सैचुरेटेड लिक्विड एंथैल्पी ये इवोपरेशन की है, यानी ड्यूरिंग फेज चेंज, और ये है आपका गैसेस की एंथैल्पी। इनके जो भी मान दिए हों X, Y, Z, कोई भी मान दिए हों, हमें करना क्या है, कैसे पुट करना है। मैं सिर्फ एक पॉइंट की बात कर रहा हूं, ये है 1 पॉइंट। 1 पॉइंट अभी मैंने आपको बताया कहां है? ड्राई सैचुरेटेड, यानी ड्राई सैचुरेटेड लाइन पे। तो आपको हमेशा ये चीज ध्यान रखनी है कि 1 की जब एंथैल्पी निकालोगे आप Hg वाली एंथैल्पी को पुट करोगे, Hg एंथैल्पी को यूज करना है। क्यों यूज करना है? बहुत सिंपल सी चीज है, ये चीज मैं आपको बता चुका हूं कि X1 होता है ड्राई सैचुरेटेड पर या सैचुरेटेड वेपर के कर्व पर X क्या होता है? 1 होता है। एंथैल्पी निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला होता है HF प्लस X Hg माइनस HF। जब मैं यहां 1 पुट कर दूंगा तो फॉर्मूला खुद आपके सामने निकल के आएगा Hg माइनस HF। HF से HF कैंसिल हो जाएगा तो H का मान क्या आ जाएगा? Hg। तो ये कोई रटने वाला फॉर्मूला नहीं है, बस आपको याद जरूर रखना है ताकि आपका टाइम वेस्टेज नहीं हो इसके अंदर।
तो जब भी आपको 1 का मान निकालना, वो टेबल में से सीधा Hg की वैल्यू देखनी है और वो यहाँ पे पुट करनी है। H2 कैसे निकालोगे? H2 is always calculated by reference of this point, यानी इस पॉइंट के रेफरेंस में कैलकुलेट की जाएगी। कैसे की जाएगी? H2 डैश तो अभी भी जैसे मैंने H1 बताया वैसे निकलेगी। इस दिए गए प्रेशर पर आपको Hg का मान देखना है। H2 डैश Hg एट प्रेशर P2, जो भी प्रेशर होगा यहाँ पे वहां से Hg की वैल्यू पुट करो। तो H2 कैसे निकलेगा? प्लस Cp ऑफ आपको वेपर, यानी इस वेपर स्टेट की स्पेसिफिक हीट गिवन होगी T2 माइनस T2 डैश। इस फॉर्मूले से आप H2 कैलकुलेट कर लोगे, बहुत आसान है। इसके बाद आता है H3। H3 देखना कैसे कैलकुलेट होगा। H3 किस पे है? सैचुरेटेड लिक्विड लाइन पर। इस पॉइंट के लिए मैं आपको बार बार कह रहा हूं x की वैल्यू होती है 0। फॉर्मूला लगाते हैं HF3 प्लस X3 Hg3 माइनस HF3। अगर मैं x की वैल्यू यहाँ 3 पॉइंट पे क्या है 0 पुट करते देखूंगा तो H3 क्या मिलेगी? HF3। यानी कि इस पॉइंट पर, इस पूरे ग्राफ में कहीं पे भी पॉइंट बना दो, एंथैल्पी अगर आपको निकालनी है तो उस प्रेशर पर आपको क्या देखना है? सिर्फ HF का मान। मान लो ये प्रेशर है तो इस पे HF का जो मान होगा वो उठा के एज इट इज आपको H3 के अंदर यूज करना है। ये सारी यूनिट्स किलो जूल पर केजी में चल रही हैं। स्मॉल है, इसको ध्यान से देखना, मैंने कहीं पे भी कैपिटल H नहीं लिखा है। जब तक स्मॉल h है सब किलो जूल पर केजी चल रही है। और H4 निकालना तो बहुत आसान है। H4 कैसे निकाला जाए? देखो, इस प्रोसेस को ध्यान से याद रखना। जनरली यहीं आगे बच्चे भूल जाते हैं कि 3 तक तो पहुंच गए, यहां पहुंच गए, यहां पहुंच गए, यहां पे पहुंच गए, ये कैसे निकाले? तो ये प्रोसेस हमारा क्या है? आइसेंथैल्पिक। एंथैल्पी कांस्टेंट है, बहुत सिंपल सी चीज है। जब एंथैल्पी कांस्टेंट है तो H3 और H4 भी क्या रहेंगे? आपस में बराबर ही रहेंगे। जब ये दोनों वैल्यू बराबर है तो आपने H1 निकाल लिया, H2 निकाल लिया, 3 निकाल लिया, 4 निकाल लिया। COP के फॉर्मूले पुट करो। COP का फॉर्मूला भी हमने निकाला था, क्या था? डिजायर्ड इफेक्ट ये था H1 माइनस H4 बटे में H2 माइनस H1। बस इस फॉर्मूले में पुट कीजिए और आपको COP पता लग जाएगी 2 मिनट में। इस COP के साथ एक एड ऑन चीज जो पूछता है कि इसका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट बताओ। इस साइकिल के अंदर कितना प्रशीतन प्रभाव उत्पन्न हो रहा है। तो प्रशीतन प्रभाव, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है क्या? यही तो है। इसमें से कितनी हीट ये लेके जा रहा है, यही आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है। तो आपको कैसे निकालना है? H1 में से H4 को माइनस कर दो। और ज्यादा कंफ्यूज करने के लिए वो आपको क्या पूछ सकता है? रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी। दोनों वर्ड अलग अलग हैं तो फॉर्मूले में कुछ चेंजेस होगा। तो इफेक्ट और कैपेसिटी में कुछ फर्क नहीं है। आप इफेक्ट को मास फ्लो रेट के साथ मल्टीप्लाई कर दो तो वो आपको क्या मिल जाएगी? रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी। बस इतना सा फर्क है। ये बहुत छोटा सा फर्क है, लेकिन न्यूमेरिकल के अंदर ये बहुत जगह काम आती है और यहाँ से m डॉट आपसे कैलकुलेट करवाता है। क्वेश्चन में आओ आपको ये देगा, ये आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो आप किसी भी सिस्टम की मास फ्लो रेट यानी कितना मास पर सेकंड इसके अंदर से फ्लो हो रहा है इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। इसके बाद आता है आपका वर्क इनपुट। इजीली सेपरेट वो पूछता है आपसे कि कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत सिंपल है, H2 माइनस H1। वो कहता है पावर इनपुट कितनी होगी? जैसे हमने रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी को निकालने के लिए m डॉट के साथ मल्टीप्लाई किया, वैसे ही आपको क्या करना है? m डॉट H2 माइनस H1। इसकी यूनिट आपको वेल नोन है, किलो जूल पर केजी, और इसकी यूनिट क्या बनेगी? किलोवाट। इतने पैरामीटर्स हैं जो आपको अलग अलग तरीके से किसी भी तरीके से पूछ सकता है। क्लियर है? तो इस चीज पे प्रैक्टिस करते रहिए। कोई भी दिक्कत हो तो अगले लेक्चर में हम इसको कवर करेंगे।